बहती नदी में नहा सकते हैं सिर्फ एक बार। दोबारा नदी वो नहीं होती जिसमें हम नहाए थे, ये किसी जानकार ने कहा था सदियों पहले। तब से सदियां बीत चुकी हैं, समय की नदी में बहुत सा पानी बह चुका है, हर पल नई होती रही है नदी, हमारा समय। गुजर चुके कल से जोड़ता है आने वाले कल को हमारी याददाश्त का पुल, पुल जिनकी स्मृतियों में दर्ज हैं चमड़े के बूट, लोहा और बारूद। लेकिन पानी कुछ याद नहीं रखता, पानी नहीं रखता अपनी बाईं जेब में हिसाब की बही। हम ही बहते जाते हैं किसी पगडंडी पर, बातों की पोटली सिर पर रखे, बार बार पलट कर देखते हैं, लेकिन मिट्टी की शक्ल तैयार करता उस्ताद चुप रहता है। चाक पर चढ़ी कच्ची मिट्टी बतियाती है अपने कलाकार से, बन जाती है कुल्हड़ कसोरे, बिल्कुल याददाश्त की नदी जैसे। कहीं दर्ज होना इनका काम नहीं, माटी से कुम्हार यही सीखता है, कहीं दर्ज नहीं होना है, मिट्टी की ओर ही होता है लौटने का रास्ता। लौटने से पहले महीन छान लिए जाएंगे सुख दुख सब, जैसे अर्पण को अस्थियां ले जाई जाती हैं, और अंत में प्रेमचंद की कहानियों वाली बूढ़ी काकी देख रही होंगी ग्रहण लगा सूरज। इंतजार होगा कि घाटी में लगा बरसों पुराना ग्रहण शायद किसी दिन हट जाए। उम्मीद की छटांक भर धूप झुर्रीदार माथे पर अच्छी लगती है। अगर आप भी तस्वीर सीरीज से जुड़ना चाहते हैं तो tasveer.lallantop@gmail.com पर अपनी हाई रिस तस्वीरें भेजें। तस्वीरों के साथ चाहें तो अपने लिखे शब्द या कोई कविता भी भेज सकते हैं। आपकी भेजी गई तस्वीरों की थीम कॉमन होगी तो उसके तस्वीर में दिखने की संभावना अधिक होगी।